तुम दोनों तीन सूता पकड़ो, हम 4 सूता पकड़ो सोना में को बाहर तो हले बा हल्का हले खनी की ना कोने तो क्या है यो कम ले को धायो अरे नाम ला ना बन यो चल बन ना देख लिया ओ चल बन उठा जा कहाँ था रंजनी चल शाबाश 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 चल चल शाबाश शाबाश। गाइस आज मेरा हेलमेट भी आ गया है मोटो ब्लॉगिंग के लिए। एक्चुअली ये जो है ना फिट नहीं हो रहा था, मैंने ये देखो फेविक्विक से चिपका के बिल्कुल फर्स्ट क्लास बना दिया है। अभी ले चलते हैं आपको एक छोटी सी मोटर राइड में, वो ऊपर तक वहाँ तक वो यहाँ तक चलते हैं कुछ देर में। तो निकलते हैं। अभी हेलमेट वगैरह पहन लिया मैंने, सोनू लेके आ रहा है गाड़ी। चलो है बटू ना वापसी में चलाएगा, अभी नहीं तो महंगा उल्टे गले चला दी लेगा। ये देखो हमारा रैम्बो हाँ गजब चिताई रहा आज तो। हेलो गजब चिताई रहा यार, गजब इसको बुलाते हैं सागर चल है क्यों इतना कर पा रही फोन हर समय पा रही है रो बात कर 24 घंटे कर था। हाँ 24 घंटा तब तो नहीं सुबह देख बाहर के निंदा चिकाई बैठा तो निकल चुके हैं तो गड़ी आप तीनों रफन टप चल जाओ यार इस डोले हैं। ये वो होता आज फट ही ना आया यार, आज फट भी नहीं आया तो गड़ी हमारे साथ। कल था फट आज नहीं आया वो। क्या सीन है, वाह क्या सीन है, कैसा लग रहा है हेलमेट एकदम फर्स्ट क्लास। राधे राधे गड़िया 11 बजने वाले हैं और आज हम लोग आए थे, नया हेलमेट आया था तो मैंने सोचा थोड़ा सा घूम लेते हैं आगे तक। छिन्नीदार तक आए थे, मैं अब यहीं पे एक रील भी बना के जाएंगे घर को। शाम को आजकल टाइम बहुत कम मिल पा रहा है, पापा की तबीयत जरा सा खराब है तो दुकान में वो आते नहीं है कम, मैं दिन भर ही फंसा रह जाता हूँ। फिलहाल शुरुआत कर लेते हैं एक और नए दिन की, एक और नए ब्लॉग की। हेलो मित्र, सब लोगों का पहला बड़ा नमस्कार, स्वागत है मेरे एक और नई ब्लॉग में। होप तुम सब ठीक मिला मतलब एकदम बाबा वो तबीयत खराब है तो दुकान में बैठ गया फोन और हेलमेट और गाड़ी दे देना मुझे, मैं बना दूंगा। 3 चीज दे देना मुझे बस बन जाएगी। नहीं तो चली वापस हाला तुम वापस नहीं तो जला तुम मुलावटी वापस होना, क्या गारंटी ना यार। मैं जाऊंगा ना क्या चाहिए तो मुझे फर्जी जैसे इंसान क्या गाड़ जालियों को कौन पाए चंपा गए भयंकर, ये हेलमेट है फोन है कोई नहीं आई 3 वापस हाली तू मतलब रहो ना। तो सोनू ऐसा बोल रहा है, अभी नया ड्राइवर बना है ना, नए में चस्का रहता है, ये रमफाट बनाने का, लहरा देता है ये गाड़ी। आजकल मैं कम दे रहा हूँ इसको गाड़ी। फिलहाल आपको एक मौसम का अपडेट देते हैं। आज कहीं बादल भी नजर आ रहे हैं, बारिश तो होने वाली है नहीं इस साल, लग रहा है मेरे को सूखा पड़ने वाला है इस साल। गर्मी ये मार्च की शुरू है, गर्मी शुरू हो जाती है। 2013 में ना हमारा 3 मार्च में था पेपर हिंदी का इंटरमीडिएट का, उस टाइम पे गंगोली हाट में क्या बर्फ गिरी थी उस दिन, अभी भी याद रहता है मेरे को वो दिन कि मार्च में भी बर्फ पड़ती है। तो देते हैं एक अपडेट। वो कोडी गांव में किसी ने आग लगाई है आज खेतों में, बाकी बादल नजर आ रहे हैं, कहीं हल्के दूर छुटपुट बारिश होने के फिलहाल कोई आसार मेरे को नजर नहीं आ रहे हैं। सूर्य देवता बिल्कुल मेरे सर के ऊपर चढ़े हुए हैं, अभी धूप बिल्कुल नीचे को लग रही है। और सागर जी वेलकम टू माई ब्लॉग अगेन। सोनू तो खैर वेलकम ही है, ठीक हो तेरी दीप लपला ली है, धीरे लपला ली है। तो रील तो शूट हो गई है दोस्तों। अभी रील शूट करते ना मेरे दिमाग में एक थॉट आया। क्या थॉट आया सोनू, जरा कैमरा पकड़ दो जरा।
दगड़ियों मतलब ना कि आने में यार दिमाग में जैसी कमर रील शूट करनी ही पछिल बटे हंसनिया हंस का तो प्रकार है होता मन पत्ता है हमारा ये मिजुहन ऊ कशे आसान ने इसे बिल्कुल आवाज नहीं आमुख है खाली मतलब दाता दान देखिन लाल असल कसे आ एक छ माओ जो है ऊ कशे आसु पत्ता है कैमरामैन कम और कई प्रकार है सुना मित्रों कई प्रकार है कोई मतलब बिल्कुल ऊ वाला से मुलमुल है अब बुढ़बाड़ इसे मतलब पा बिहार नहीं हमारा तो कहाँ ना बुढ़बाड़ इसे कराल मतलब यो हंसने ने उसे मतलब बॉय रे अनुपत्त जी करें जाने से कई प्रकार है जा रहे हैं तसे अरे वीडियो बना रहे हैं यार तसे कार बिडले चावने ना कार बिडले साबे बिल्कुल इसे हंसने होना चाहिए सब्सक्राइबर फिटनेस से ले रहे इसे हंसने हम दांता दिखुन कई प्रकार है सुनन मित्रों और एल में याद लेना होने ना जदल साल ठीक वीडियो बनो हंसी याद ना होन आज अब मजूर कशो हंसो हम आपत्त है कशो हंसो पत्ते है आज ए हंसू वाले हूँ आज जब आदमी हंसते हंसते खसो पता है जैसे कोई बुढ़ छ न माओ जो है इनसे मार याल साफू हला बा यो सरियो हला भट फेरी दाल मतलब बिल्कुल निसाल और हसन निसाल मित्रों ऐसे हो यसले आए हंस बुढ़ने की ये हंस मतलब बूढ़ा करना मेरे बता दे यार तू तेरे को वाले हंस दे बार हंस दे इसे हंसू कई प्रकार है सुना यार सागर को बता दे यार सागर हंस दे बार हंस दे हाँ ए भाया हमारा कैमरा पछिल बैठ यो कैसे हंसू बता तो मित्रों तुमने बता सकता तुम्हारे हंस कैसे और कमेंट करके सबसे अच्छा हंस तमन कैक लागे खैस वाले हंस तो मेरा फेवरेट से एक बार आ खैस वाले हंस अगर कोई करन चाह जाए वो वाले कई प्रकार छाणी नकले को ना हंस छाणी ना खिचमिच उन्होंने छाणी उसे खिचमिच छाणी उसे खुल भी ना हंसन औरतें हंसती है क्या खुल के बहुत कम इसे हंस डालू गए अरे भाई कमेंट में चप्पल पलेंगे कहीं चप्पल भी तो बताओ को नाम तिल क्या नाम एक माकोट जो सुनो उन्हें कई नाम डाला कि ना कमेंट में कई नाम फिर और क्यों मित्रों ज्यादा हंस तो आप याद ना हो आप हिड़नो रील हिल्ले सब शूट है बढ़िया है आज आप आज घूमू तो मैं थोड़ा बहुत मोटो ब्लॉग तो घर जाने रंगे आ रहे हो मोटो ब्लॉग में आहा की मजा आ रही वीडियो कैमरा ना मतलब पोरो जाने में ऐसे हाथ पकड़ा भी हो एक हाथ रेस दी तेरे से हो वहीं आज दल गेयर चेंज करेंगे फोन फक टैंकी लाई रखेंगे गेयर चेंज गए हिट दिन भी पर आप तो टेंशन नहीं बिल्कुल लगा दे उतनी लाई मैंने ले बढ़ा रखा आज ठक प्ले कर दूँ पॉज कर दूँ स्टॉप कर दूँ सब चीज एक का हाथ ले बढ़िया से थोड़ा मोटो ब्लॉग दिखूँ तमन ठीक से हिड़नू आप तल के सोनू भाई से कैमरा पे छिले सोनू भाई है तमन पत्ते चली गई नील ठीक से चलो फिर तो दिप्पू भाई लेके आए हैं कल हमारे पाभी वाले वो ऊपर पाभी वाले रॉयल जी के हाथ भेजा था मैंने हेलमेट की लगा के लाना धन्यवाद तो नहीं बोल पाया पर धन्यवाद अब वीडियो में ही बोलते हैं चलो फिर अब गाड़ी यहाँ से हमारी जो है घुरकी जाती है नीचे को यानी कि हिंदी में कुनो तो न्यूट्रल चले बैठ हाला बाइक ने रुक गाड़ी आ रही है अभी हूँ तूने क्या करना है उससे चिपकाऊंगा इसके साथ ऐसे थे लोग भीड़ बचपन में हम यहाँ पे खूब बैठा करते थे ये उड़ाला है रंगत आरू निर्भय उड़ाला मतलब बर्फ न होने उड़ाला बिल्कुल ऊपर देवी माता का मंदिर हकते नहीं थे रे यहाँ बीड़ी लेना
अच्छा तो तली अग्नेर भी पत्थर खणीदार मतलब अग्नेर ले बिल्कुल लाइन बारल बैरो नेर भी रात 3 बजे दौड़ना टाइम में वो दिन ले गजब गया यार गजब। तो समर चौखड़ी के दार को पहुंचते हुए अब हम यहाँ से एक नंबर के नज़ारे आते हैं हमारे गांव के। छिनीदार से भी ऐसे नज़ारे नहीं आते जैसे यहाँ से आते हैं। बिल्कुल शीशे में दिखती है यहाँ से ठीक कोटी गांव। अच्छा अमेजिंग मतलब अच्छा। अरे ना यार, अच्छा का क्यों इंग्लिश में है क्यों ना अच्छा है? बच्चे वाली सवाल में पूछा कर यार। तो अरे बड़े हो गए हम, समझ शर्म नहीं है तुझे? क्या पूछूं फिर? चल क्या पूछूं? बड़ा पूछ। बड़ा सोच है तुम लोगों की पता भी सोच रखो तुम बस। राधे वो वहाँ दिख रहा है दोस्तों डंगरी टुक दिख रहा है यहाँ से दिख रहा है। ना डंगरी टुक अभी नहीं जाऊंगा, वो सपना है दोस्तों उस पहाड़ में जाने का अपने वहाँ का। जिस दिन 10 के सब्सक्राइबर हो जाएंगे ना उसी दिन बनेगी वहाँ से वीडियो। तब तक वहाँ मैं आज तक मतलब 1-1.5 साल हो गया है यूट्यूब में। जो भी आते हैं मतलब यहाँ जरूर जाते हैं हमारे गाँव आके, पर मैंने आज तक वहाँ से कोई कुछ भी शूट नहीं किया है, आपको कभी दिखाया भी नहीं है। जिस दिन हो जाएंगे ना 10 के वहीं से बनेगी उस दिन वीडियो, वहीं से। वाह क्या हवा चली रहती है वहाँ पे। UK 05 117 डंगरी टुक कहते हैं इसको, डंगरी टुक। डंगरिया का टुका हिंदी में बोल देते हो, पहाड़ी में बोल देते हो डंगरी टुक। अब जाएंगे यहाँ किसी दिन क्या, जिस दिन मेरे 10 के हो जाएंगे ना YouTube पे 10 के, उसी दिन जाएंगे यहाँ पे, उसी दिन। तब तक नहीं जाएंगे। अरे हाँ एक चीज तो कहना भूल ही गया। 6,000 सब्सक्राइबर कंप्लीट होने वाले हैं दोस्तों। 50 ही बचे हैं। 50 सब्सक्राइबर और आ जाएंगे तो फिर हमारी फैमिली जो है 6,000 सब्सक्राइबर की हो जाएगी। फटाफट करो यार, शेयर करो यार। अब गड़ी ना दगाड़ करना लेना तुम बैंकर करी करो ना यार। कर बेरा तो मजा नहीं रहे फिर उतर नहीं हला दुला खाना बना फिर खाना बना हमारे लिए भी बना रखना, हम भी आए थे अपने लिए बनाना होगा की बड़ो नहीं। हाँ खान में बनाना क्या बना रहा है? अभी दुकान में ले जाता हूँ कुछ बड़ा यार बड़ा। ओ आगे लीजिए, अल्लाह तो सागर खेत दिया। आंखों में घुसा दी यार धूल। चलो बाइक हो यार। गाड़ में हल्के करूँ तो उतर जिया। मतलब हल्की सी ढीली करूंगा उतर जाना। ओके। गैरेज में पहुंचती हुई गाड़ी। शटर खोलते सोनो। खोले शटर खोल। उठ खलाक देला। तो पहुंच चुके हैं दोस्तों अब दुकान में। फिलहाल अब अपना काम वाम करते हैं। वीडियो तो बनाने गए थे तो वो भी हो गया। 5 मिनट के अंदर सब कुछ काम हो गया। आज रील पे भी ज़्यादा रिटेक नहीं लेने पड़ते, नहीं तो काफ़ी हो जाता है। कभी मैं भूल जाता हूँ, कभी कुछ वर्ड गलत हो जाते हैं। आज सब ठीक रहा। फिलहाल अब रील का काम करता हूँ थोड़ा बहुत। शाम तक देखोगे आप रील। वीडियो तो खैर कल ही देखोगे। मिलते हैं कुछ समय बाद। ओ रक्षित ये हाय बोल दे भी पहले। हाय हाय बोल दे। हट नहीं बोलते, हाय बोल दे। हाय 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 कैसे बोलते हैं? ये तो दोस्तों शाम हो चुकी है। खाना पीना खा लिया हमने। तूने भी खाया? कितना खाया?
4 खाया। तो घड़ियों अब सोने का टाइम, अब सोने का टाइम हो ही गया। फिर आप मिलते हैं कल किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए हंसते रहेगा, मुस्कुराते रहेगा और खुश रहेगा। सबसे जरूरी बात, स्वस्थ रहेगा। जय हिंद, जय उत्तराखंड, जय माता दी। बाय बोल दे, टाटा।